यदि आपकी अलीजीहुआ बहुत लंबी हो जाती है, तो ये आपके गले के पिछले हिस्से में लटक सकती है और आपके वायुमार्ग को रोक सकती है। इससे सांस लेने और निगलने में कठिनाई हो सकती है। इसे ठीक करने के लिए एक डॉक्टर अतिरिक्त लंबाई को काटने के लिए एक छोटी छुरी का उपयोग करेगा। एक बार जब ये छोटा हो जाता है, तो चीरे के किनारों को एक छोटी सुई और धागे से सिल दिया जाता है। कुछ दिनों के बाद सूजन कम हो जाती है और टांके घुल जाते हैं।